दोस्तों आज कौन सा गाड़ी स्पाइडरमैन के लात से मार खाएगा, चलो देखते दोस्तों। मुझे लगता है आज यही गाड़ी स्पाइडरमैन के लात से मार खाएगा, लेकिन उसे देखने से। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। सच में यही गाड़ी मार खाया।